सो टीथ ग्राइंडिंग और ब्रक्सिज्म एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपका जो टूथ स्ट्रक्चर है वो कंप्लीटली वेयर आउट हो जाता है, लॉस हो जाता है। अब इसके दो मेन कॉज है। नंबर वन, आप बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, एंजाइटी हो रही है आपको। एंड नंबर टू, स्लीपिंग प्रॉब्लम्स। अब होता क्या है, जब भी जिम जाते हो, कोई हैवी वर्कआउट करते हो, तो उससे क्या होता है, आपका टूथ स्ट्रक्चर लॉस हो जाता है। सेकंड पॉइंट, बहुत से लोगों को नींद में दांत चबाने की आदत होती है। अब ये चीज आपको पता नहीं पड़ती, इसकी वजह से भी आपका टूथ स्ट्रक्चर क्या होता है, लॉस हो जाता है। अब इन सब चीजों की वजह से क्या होता है, आपको आगे जाके दांतों में सेंसिटिविटी होती है, आपको जॉ में पेन होता है और बहुत सारी ओरल हेल्थ के प्रॉब्लम हो सकती है आपको। सो इसका बेस्ट ट्रीटमेंट क्या है, आप माउथ गार्ड यूज कीजिए, तो उससे आपके दांत प्रोटेक्टेड रहेंगे। नंबर टू, आप अपने डेंटिस्ट को विजिट करो, उससे क्या होगा, जो भी आपका अब तक टूथ स्ट्रक्चर लॉस हो गया है वो ठीक हो जाएगा प्रॉपर ट्रीटमेंट कराने के बाद। सो फ्रेंड्स, आई होप यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज शेयर दिस वीडियो विद एवरीवन। थैंक यू।